साइड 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 एंड एंड मिड ठीक है तो क्या होगा ये वी शेप का बन जाएगा एंड वी शेप के ऊपर हम एक ऐसी रॉड डाल देंगे अब हम इसके ऊपर जो है ना वो डाल सकते हैं पॉलीथिन डाल सकते हैं कांच की प्लेट डाल सकते हैं इस टाइप से जैसे हमारे वो शेड्स बने ना ऐसे वी शेप के वैसे हमने बना दिया एंड उसके ऊपर हमने पॉलीथिन डाली पच्चीस माइक्रोन की वो क्या करती है कि जैसे ही हम उसको ढक देते हैं तो नीचे से हीट क्रिएट करती है है ना तो हम क्या करते हैं एक तरफ ये जो वी शेप का ये हिस्सा खाली होगा ना इस साइड का इसको हम जाली से कवर कर देते हैं कौन सी जाली मच्छर जाली बारीक बाली जो होती है ना जाली वो और ए साइड से हम पूरा पैक कर देते हैं और ये साइड छोटा सा होल बनाते हैं जिसमें एग्जॉर्स लग जाए हाँ और उस एग्जॉर्ट फैन को चलाने के लिए सोलर पैनल का यूज करते हैं तो सोलर पैनल को धूप में रख देते हैं इसको भी हम धूप में रख देते हैं तो धूप जब इस पर पड़ेगी पॉलीथिन पे तो क्या करेगी पॉलीथिन उमस बनाएगी ह्यूमिडिटी बनाएगी और ह्यूमिडिटी से अंदर हम वेजिटेबल को काट के प्लेट पे डाल देते हैं जैसे फॉर एग्जांपल बैगन हमारे खेत में काफी निकल रही है ब्रिंजल अभी, अभी वो फाइव रुपीज के जी जा रहा है या टेन रुपीज के जी जा रहा हमने एक बार कैलकुलेशन लगाया साहब हमारा तो एट रुपीज के जी तो हमारा प्रोडक्शन कॉस्ट है है ना और टेन रुपीज के जी जा रहा और ट्रांसपोर्ट डेढ़ रुपए और पचास पैसे हमारी मेहनत सब मिला के वो तो दस ही रुपये हुआ तो हमें नहीं बेचना हमने क्या किया ब्रिंजल को काटा जैसे हम फ्राई करने के लिए यूज करते ना वो शेप में काट के इसमें प्लेट पे डाल के पॉलिथीन से ढक के और इसको छोड़ दिया फोर डेज में फोर टू फाइव डेज में उसका ब्रिंजल का जो पानी होगा वो पानी पूरा वाटर इवापरेट होके यहाँ आएगा एक्जॉर्च उसको बाहर निकाल ठीक है यहाँ पे जाली होगी जाली से हल्का सा धक्का लगेगा फ्रेश एयर का ठीक है ये पूरा मान के चलो ये प्लेट ऐसी ढकी हुई है ये प्लेट जो है ना ऐसी है यहाँ पर जाली लगी है यहाँ से फ्रेश एयर जा रही है वेजिटेबल की ट्रे ये सरफेस पे रखी है यहाँ से फ्रेश एयर आ रही है और ये ऊपर पॉलिथिन से ढका है तो ये वेजिटेबल का पानी को एवापरेट कर रहा है और यहाँ से एग्जॉर्थ उस तरफ से बाहर निकाल तो ऐसे करके जो है हम डिहाइड्रेटर करते हैं और सारी वेजिटेबल का पानी सुखा के और इनको बिना प्रिजर्वेटिव पैक करके दो साल तक इनको आराम से रख सकते हो एयर अटाई अब हमको जब भी बैगन खाना है मान के चलो घर में हमें जब भी ब्रिंजल यूज करनी है हमने थोड़ा सा बैगन निकाला थोड़ा सा पानी को गुनगुना किया थोड़ा सा गुनगुना करना है खाली गर्म नहीं करना बहुत और गुनगुने पानी में ये बैगन वापस डाल देंगे अब ये बैगन क्या करेगा दस मिनट में ये वापस वैसे ही फूल जाएगा जैसे हमने उसको काटा था अब हम क्या करेंगे उठा के इसको फ्राई कर देंगे ठीक है और फ्राई करके सब्जी बना देंगे आपको वही टेस्ट मिलेगा वही न्यूट्रिशन वैल्यू मिलेगी जो आपके ओरिजिनल फ्रेश ब्रिंजल में रहती है ये चीज जो है ये चीज जो है ना हमारे चलन में नहीं है इसलिए नहीं है क्योंकि हमारे को तो खूब ब्रिंजल होता है और ब्रिंजल खत्म होता है तो दूसरा वेजिटेबल आ जाता है तो हम ब्रिंजल को भूल जाते हैं और फिर दूसरा आता है फिर हम तीसरा भूल जाते हैं हमारे पास वेजिटेबल की रेंज है क्योंकि भारत एक ऐसा देश है जिसके पास सबसे ज्यादा सूरज की किरण सबसे ज्यादा पानी सबसे ज्यादा क्लाइमेट है 200 क्लाइमेट है हमारे पास पूरे इंडिया में जिसमें पूरे वर्ल्ड की सारी वस्तुओं को उगाया जा सकता है इतना रिच देश है तो हम तो भूल जाते हैं बैगन खा के फिर हम कुछ और खाने लगते हैं कुछ और खाने लगते हैं लेकिन उन देशों के बारे में सोचिए जिनको सनलाइट ही नहीं है सिक्स मंथ तक बेचारे बर्फ से ढके रहते हैं तो वहां पे तो कुछ उगता नहीं है ना चिली उगती ना ब्रिंजल उगते ना टोमेटो उगते हैं तो उनके लिए ये औषधि का काम करती है इसका मतलब ये है मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम अपनी चीज़ का जब सस्ता होता है वैल्यू एडिशन करके वहां पर ये दे सकते हैं और इसकी डिमांड अभी हम इसको बम्बई में फोर हंड्रेड रुपीज़ के जी देते हैं जब हम सौ किलो ब्रिंजल सुखाते हैं तो कितना किलो ब्रिंजल बजता हमारा ट्वेंटी फाइव के जी बैगन बजता है 100 के जी सुखाया तो कितना बचा 20. 25 फाइव के जी और अगर हमारा 10 रुपीज का बिक रहा था तो 10 इंटू हंड्रेड कितना हुआ 400 हंड्रेड्रेड हाँ सॉरी हाँ thousand हुआ है ना thousand हुआ मतलब thousand रुपीस का बैगन हमने डिहाइड्रेट किया और वो बचा कितना twenty five किग्री अब twenty five किग्री into four hundred कर दो ten thousand सो अभी हमारा thousand रुपीस का जा रहा था हमने चार दिन वेट करके उसमें ये कर लिया तो अब ये ten thousand का हो गया दसगुना मिल गया और अगर ये काम हम नहीं करेंगे तो यही काम हमसे सीखकर और लोगों से सीखकर बड़ी बड़ी कंपनियां खड़ी हो जाएंगी और कंपनियां ये काम करेंगी वो कहेंगे आपसे हम बैगन नहीं हम करेंगे नहीं। तो हमको करना ये है कि हमको काम को कंप्लीट करना मैं ये कह रहा था अभी ये बैगन ऐसा कर दिया अब दुनिया की कोई मजाल की ताकत नहीं है कि अब इसका कुछ कर देंगे ठीक है क्योंकि अब जो करना था वो हमने कर दिया है ना मैं वही तो कह रहा हूँ जिसके, जिसके पास जिसके पास जिसके पास सुनिए ना जिसके पास है उसको कदर नहीं है लेकिन जिसके पास नहीं है उसको सबसे ज्यादा कदर